सब्सक्राइब कीजिए आई-टी बॉक्स चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो आई-टी बॉक्स और मैं हूं आपका दोस्त नासिर। आज मैं आपके लिए लेके आया जी क्यू मोबाइल का मोबाइल है Q3310 क्लासिक। ये न्यू मॉडल आया जी Q3310 क्लासिक। पहले Q3310 था, फिर Q3310 मिनी आया, क्लासिक आ गई है। 2350 रुपये में आपको बाज़ार से मिल जाएगा। सिर्फ 2350 रुपये में आपको बाज़ार से मिल जाएगा। ठीक है जी, इसको मैं करता हूँ ओपन। ये है जी ब्लू सिल्वर। तो ब्लू सिल्वर में आपको कैसा लगेगा तो ये मैं आपको चेक करवा देता हूँ। उसके अलावा जी काफ़ी अच्छे मॉडल आ रहे हैं जी। सैमसंग का मॉडल आ रहा है J4 कोर आ रहा है जी बहुत जल्द। और सस्ता मॉडल होगा 1 GB 8 GB के साथ है कि पता नहीं 1 GB 16 GB के साथ है। इसके बारे में बाद में बात करेंगे, बैटरी टाइमिंग उसकी अच्छी होगी। अच्छा, पहले इस मोबाइल के बारे में बात कर लेते हैं जी। ये मोबाइल पुराने वाला 3310 था ना, जो पुराने वाला, अच्छा उसके जैसा है, बिल्कुल वैसे लगता है। और इसमें एसेसरी में आपको चेक करवा देता हूँ, एसेसरी में आपको क्या क्या मिल जाएगा तो वो आपको मैं चेक करवा देता हूँ अभी। तो ये रही इसकी हैंड फ्री वूफर वाली नहीं मुझे लग रही। उसके अलावा जी ये है इसका अडाप्टर चार्जर, जो कि यही आता है, आपको पता ही है। उसके अलावा ये बैटरी है जी। बैटरी कितनी एम्पेयर की है? मेरे ख्याल से 1500 एम्पेयर की है। तो वो मैं आपको चेक करवा दूंगा बाद में, बल्कि मैं पहले चेक करवा ही देता हूँ। और मेरे से ओपन नहीं हो रही, उल्टा हाथ पकड़ा हुआ है। मैं भाई से कहता हूँ यार इसको ओपन कर दो यार, मेरे से नहीं हो रही। तो कोशिश में जारी है और मैंने बाइक को आखिरकार कह ही दिया। ठीक है जी, दो सिमें इसमें पड़ेंगी, बड़ी वाली और एक आपको पड़ेगा जी इसमें मेमोरी कार्ड निके वाला। तो साउंड भी इसका अच्छा है जी, ज़्यादा लाउडली साउंड नहीं है, नॉर्मल साउंड जैसे नोकिया के साउंड होते हैं ना, ज़्यादा लाउड नहीं होते, नॉर्मल होते हैं, वैसे ही है। अच्छा जी, बैटरी इसकी 1500 mAh ही है। तो मैं इसको इंसर्ट करता हूँ, मुझे लग रहा है मैं उल्टी इंसर्ट कर रहा हूँ, उल्टी है ना, तो इसको मैं सीधी कर लेता हूँ, फिर इंसर्ट करता हूँ इसमें, ये ऐसे करके। ठीक है जी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलें। वीडियो ज़रूर लाइक किया करें ताकि मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लेके आऊँ और अच्छी वाली वीडियो लेके आऊँ। कोशिश मेरी यही होती है, लेकिन जैसे भी बनती है आपके सामने है। अच्छा, मैं ये तमाम चीज़ें इसमें रख देता हूँ और मोबाइल जो सा है, बेसिक चीज़ तो यही थी ना कि इसमें क्या क्या है, तो वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो शेयर करें वीडियो जितना भी हो सके मेरी, और दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे। अच्छा जी, ये है जी इंटरफेस इसका, जैसे नोकिया का जो नया 3310 है उसके जैसा इंटरफेस है इसका। तो ये 500 SMS में आ जाएंगे आराम से, 500 SMS आ जाते हैं। ठीक है जी, और कॉन्टैक्ट नंबर्स, SMS कह रहा हूँ, नंबर्स आ जाते हैं, सॉरी। और इसमें जो है ना डायल टोन वो चेक करना था, किधर गया? अच्छा, इसमें नंबर ऐड करके चेक कर लेते हैं। अच्छा, इसमें जी रिंगटोन भी लग जाएगी और पिक्चर भी लग जाएगी। ठीक है जी, तो ये इसमें आपको सहूलत मिल जाती है। उसके अलावा जी बटन इसके बड़े आउटस्टैंडिंग है, ये बटन बड़े सॉफ्ट हैं। अगर किसी ने SMS वगैरह के लिए लेना है ना तो ये मोबाइल भी अच्छा है। ठीक है जी, तो 300 SMS आ जाएंगे जी, 300 SMS आ जाते हैं। अच्छी मेमोरी है जी 300 SMS वाली भी। और उसके अलावा जी कीपैड मैंने आपको पहले बता दिया, कीपैड इसका बड़ा आउटस्टैंडिंग है। तो इस लिहाज से जी कीपैड के लिहाज से भी अच्छा फ़ोन है। तो इसमें क्या क्या ऑटो कार रिकॉर्डर है, मोबाइल ट्रैकर है, शेड्यूल SMS है, सुपर बैटरी है, गेम है। तो गेम मैं आपको चला कर दिखा देता हूँ, क्योंकि बाइक की फरमाइश थी कि गेम लाजमी चेक करवाया करें। तो गेम मैंने आपको चेक करा दी है, स्नैक वैली है भाई। तो ये गेमें अब होंगी, इसको याद कर लेना, मैं बार बार ये नहीं दिखा सकता। अच्छा जी, उसके अलावा जी क्या क्या और चीज़ें हैं उसके अलावा जी, और देख लेते हैं जी। इसमें नेट वगैरह भी चलता है जी, सारा कुछ है। अच्छा, ये फाइल मैनेजर है भाईजान, जिनकी रिक्वेस्ट होती है हमेशा फाइल मैनेजर की, तो वो देख लें भाई। उसके अलावा जी ये है जी मोबाइल की सेटिंग। और कैमरा मैंने आपको चेक करवाना था, कैमरा मैं चेक करवा दूँ कि नहीं, देख लेता हूँ। कैमरा है किधर? यहाँ पे होगा जी, ये छुपा हुआ था कैमरा, इन्होंने छुपा के रखा हुआ था। कैमरा इसका इतना ख़ास नहीं है, कैमरा इतना ख़ास नहीं है जी भाई जी। तो कीपैड इसका देख लें जी, ये बुज़ुर्ग अफराद के लिए नहीं है, क्योंकि उनको चाहिए होता है कीपैड ज़रा बड़ा बड़ा डिजिट आए। ठीक है जी, तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी आपको, और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। आपका दोस्त नासिर, अल्लाह हाफिज़ नासिर।